हेलो दोस्तों। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपको व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन के साथ साउंड नहीं आ रही है तो आप उसे कैसे सेट करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपना व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपको अपने सेटिंग्स वाले ऑप्शन में जाना है। ये सेटिंग वाला ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा? ये आपको मिलेगा यहाँ जो ये 3 डॉट्स हैं, इन पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको सेटिंग वाला ऑप्शन मिलेगा, इसे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा। उस नोटिफिकेशन के ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पर सेटिंग्स करेंगे। आपको अपने व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन के साथ साउंड भी चाहिए तो आप जो ये नोटिफिकेशन टोन करके जो ये आपको एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आप क्लिक करेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ पर ये नन लिखा हुआ है। आप इनमें से क्या करेंगे, या तो आप डिफ़ॉल्ट रिंगटोन चूज़ कर लेंगे या फिर आप इनमें से नीचे दी हुई किसी भी रिंगटोन को चूज़ कर सकते हैं। ठीक है, मैं डिफ़ॉल्ट चूज़ कर लेते हैं। उसके बाद आप जो वाइब्रेट का ऑप्शन है, इस वाइब्रेट के ऑप्शन को आप डिफ़ॉल्ट पर सेट कर देंगे। ठीक है, उसके बाद हम नीचे स्क्रॉल करेंगे। अगर आपके जो ग्रुप्स हैं, जो भी ग्रुप्स आपने ज्वाइन किए हुए हैं, उन पर भी ऐसी प्रॉब्लम हो रही है कि उनमें जो नोटिफिकेशन आ रही हैं उन नोटिफिकेशन के साथ आपको साउंड नहीं मिल रही है, तो आप यहाँ पर भी सेम सेटिंग जो है कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमने डिफ़ॉल्ट रिंगटोन की हुई है। आप यहाँ पर नन को छोड़कर किसी भी किसी भी रिंगटोन को चूज़ कर सकते हैं। सेम आप सेटिंग आपको वाइब्रेट वाली भी करनी है। ठीक है, आपकी सेटिंग्स जो है हो चुकी हैं। और अगर आपको व्हाट्सएप पे कॉल आने पर भी रिंगटोन में साउंड नहीं मिल रही है, ठीक है, तो आप यहाँ से रिंगटोन सेट कर सकते हैं। नन को छोड़कर कोई भी ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। डिफ़ॉल्ट रिंगटोन का मतलब है जो बाय डिफ़ॉल्ट चूज़ हो रखी होती है व्हाट्सएप से। ठीक है, सेम सेटिंग आप वाइब्रेट की कर देंगे, डिफ़ॉल्ट पर सेट कर देंगे। तो ठीक है, अब आपकी व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगी साउंड के साथ। और हाँ, एक बात और कि अगर आप अपनी जो कन्वर्सेशन टोन्स हैं, मतलब इसको भी ऑन कर सकते हैं। मतलब अगर आप किसी से चैट कर रहे हैं और चैट के दौरान अगर आप चाहते हैं कि आप उसे मैसेज कर रहे हैं या वो आपको मैसेज कर रहा है, तो चैट करते वक्त ही उस मैसेज जाने और मैसेज आने की साउंड आए। ठीक है, तो आप इसे